सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस आपको तो पता ही होगा कि मैं आया हूँ अपने बुआ के घर। तो मैं आया हूँ अपने बुआ के घर। तो मैंने उस दिन स्कूल पे जंगल में गया था, वो ब्लॉग बनाया था, छोटा सा मिनी ब्लॉग। और आज आया हूँ अपने घर से लगभग 500 मीटर दूर आया हूँ घर से अपने। और इधर काफ़ी विशाल पेड़ है, वृक्ष है बड़ा सा। और ये बरगद का पेड़ है, आप लोगों को दिखा सकता हूँ। ये पीछे देख सकते होंगे कितना बड़ा पेड़ है। एक बार पूरा व्यू अच्छे से देख लीजिए, कितना अच्छा लगता है। यहाँ पे अलग ही सुकून मिलता है। देखिए कितना बहुत सालों से ये प्राचीन समय का ये वृक्ष है जो कि अभी तक टिका हुआ है। और इधर देखिए, आप लोगों को दिखाता हूँ कुछ। इधर फैक्ट्री भी बना। Soft whispers in the breeze, a melody that puts my heart at ease. Morning light, it paints the sky, golden hues that make me fly. Every moment a precious gift. In this rhythm my soul will drift. Feel the beat, it's calling me to a place where I'm truly free. Oh, these gentle rhythms of life, they soothe my soul, they cut the... अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं अब अगली ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।